जब बात हो इंजन परफॉर्मेंस की तो फैसला सिर्फ एक ही, टीनो रेड। ये है फर्क फ्रेश फॉर्मुलेशन और इस्तेमाल शुदा ऑयल में। ऑयल सर जी असं टीनो का इस्तेमाल करती है, तेल बहुत अच्छा है, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है, गड्डी धुआं नहीं मारती ना। दूजी गल है तो 20-50 है। मैं सर जी बहुत सामान इस्तेमाल करना है, हर चीज़ आपके लिए वो जैन इधर बहुत प्यारे ने। ऑयल की तो क्या ही बात है ना सर जी पूरी एन जबरदस्त ਗੱਡੀ ਦੀ ਜੂ ਪੈਂਦਾ ਨਾ ਇੰਜ ਜੂ ਮਾਖਿਓ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਪਿਕ ਇੰਜ ਗੱਡੀ ਦੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ। ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੀ ਇਹ ਕਰ ਰਿਹਾ। वाह जी तीनों पा रहे हो, तीनों का आयल 70 बस अच्छा है, जबरदस्त। बड़ा जबरदस्त तेल है जनाब, बड़ी जबरदस्त रेट भी मुनासिब है ना। ये रेट सर जी बेहतरीन प्रोडक्ट है ਤੁਹਾਡਾ ਵਾਲਾ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਕਸਟਮਰ ਵੀ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਰੇਟ ਵੀ ਮੁਨਾਸਿਬ ਹੈ, ਕਸਟਮਰ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਕੋਈ 20 ਰੁਪਏ ਰੇਟ ਹੈ, ਪੈਕਿੰਗ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਨਹੀਂ ਯਾਰ। ये पूरा A1 है, गाहक पक्के ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਗਏ। एक अरसे से हजारों सार्फिन का एतमाद टीनो रेड, वो पावर जो आपकी राइड को दे एतमाद, परफॉर्मेंस और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़। टीनो रेड, ताकत का नया अंदाज, हजारों दिलों का एतमाद।